अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी। लाहौर शाहपुर कांजरा मंडी और छोटे कट्टे 0 साइज़ में 17 अगस्त 2025 है। इस पहले रिक्वेस्ट है भाई चैनल पर नए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियो आप तक बहुत सारी पहुँच सके। और कट्टों के रेट लेते हैं, क्या रेट है चाचा? लाड़ की लाई पुठे ना लाई यार 75। अच्छा 75। अच्छा यार 1 2 3 और ये 4 और ये 5 है जी। वजन आइडिया दे देते हैं 1.25 मन तकरीबन। और रेट आपके सामने, डिमांड भी आपके सामने है, वजन भी आपके सामने। और अच्छा यार 60,000 तक दे देंगे, ये 65 तक फाइनल है, 65 तक देंगे फाइनल। 50,000 मन के हिसाब से और 1.25 मन। अच्छा यार देख लें आप, इसमें कटियाँ ज़्यादा और 1.5 मन वजन में। ठीक है 2 4 6 7 6 है जी। और रेट पूछते हैं चाचा पुठे ना की लाया है? की लग गया है पुठे लेना कि? अच्छा यार 1.25 डिमांड रखी है इसने और कटियाँ सारी, रेट ज़्यादा है और 1.25 डिमांड कर रहा है। ये राउंड से दिखा देता हूँ आपको। ठीक है और डिमांड ज़्यादा है जी और 2 मन की है तो ये तकरीबन काफी से नीचे नहीं देगा 1 लाख से। अच्छा ये छोटे कट्टे हैं जी। चाचा की पुठे ना लाया 65 लो। अच्छा यार 65 में बता रहा है जी, 0 साइज में और कमज़ोर है बहुत ज़्यादा। ठीक है 65 डिमांड है, ये 50 तक दे सकता है फाइनल। ठीक है तो ये देखें जिसमें ये कटा जो ये ठीक है, अभी सेहत में दूर की है तो देखेंगे हम। ठीक है ये डिमांड है जी और कमी पेशी हो जाएगी इसमें। अच्छा ये और माल आया, कट्टे हैं सारे 4 और 6 है जी। रेट पूछते हैं चाचा पुट्ठे का की महंगाई है जी? 95। अच्छा 95 है जी। और देख सकते हैं आप रेट, डिमांड भी देख लें। 95 डिमांड है, फाइनल 1.5 मन है, 1.25 मन। ठीक है इसमें ये 1.5 मन है एक है और एक ये भी 1.5 मन है। कारीगर ये कम है 1.25 मन। ठीक है ये भी 1.25 मन और कमी पेशी कर लें इसमें आप करके तकरीबन आपको 95 से 85 तक करेगा फाइनल। ठीक है अच्छा यार 55,000 डिमांड कर रहा है। ठीक है ये देख लें एक माह बता रहा है, उससे कम भी है इसमें ये बच्चे। ठीक है और 55 डिमांड के अंदर है। बड़ा माल ये है। अच्छा यार देख सकते हैं आप कटियाँ इसमें 2 4 5 और ये कट्टे हैं आगे। ठीक है उनकी डिमांड 95 के हिसाब से और ये देखें जी ये मिल जाएंगे आपको 65,000 के हिसाब से डिमांड है जी। 50 तक इस तरह के मिल रहे हैं। ठीक है ये छोटे दाने हैं और ये देख सकते हैं आप ये माल मिल रहा है जी 50 में। अच्छा मज़ीद दिखाते हैं माल शाल आपको। और मंडी की सूरत हाल देख लो जी आपके सामने। अच्छा ये डील हुई है जी और ये कट्टे हैं इसमें 2-2 मन के और रेट देख लें आपको। रेट लेकर देते हैं, ये काउंट हो रहे हैं जी पैसे। ठीक है और ये कटे जा रहे हैं 2 3 4 5 6। अच्छा यार 95,000 के साथ से डील हुई है और इसमें ये देखें जी। ठीक है ये डील चल रही है, डिमांड 1 20 30 तक हो रही है और 95 में फाइनल हुई है। इसमें ये भाई ने सेल की है। ये चाचे ने लेना चाहती है डेरी अच्छे मिले। अच्छा ये देख लें जी आप। अच्छा यार रेट लेकर देते हैं आपको और ये कट्टा नजर आया आपको 2.25 मन। ठीक है ये देखें जी ये बुरा कट्टा है। अच्छा यार 1.55 डिमांड कर रहा है और देख सकते हैं आप 2.5 मन। और मजीद ये देखें जी ये सारा माल है जी लाहौर मंडी के अंदर। ये देखें जी
कट्टा फार्मिंग शुरू हो गई है, सारा कस्टमर लग रहा है। ये सारा कस्टमर है जी, और देख सकते हैं आप, ठीक है। ये देखिए फुल फ्लैज में मंडी लगी है, छोटे कट्टे हैं जी, और देख ले आप, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए जी, ये 65,000 वाले हैं, ठीक है। छोटे वाला की मंगे देख लो कितने का है। की मांगे 65 ते बड़े दा आए ये एक साथ का लगा। अच्छा, एक साथ मांगे, तो याद है। ठीक है। ये खाली 65 में, ठीक है। लेना भी है कि नहीं? हाँ जी, एक साथ का एक 20 का नहीं, ठीक नहीं 20 का और यार 2.25 मन है, और कितना अगर आप कितना वजन है? वजन देख लो 3.5 मन और ज्यादा यार, अल्लाह का नाल है, की हो गया ही। ये देख कितना है, 2.5 मन है तकरीबन, ठीक है। और ये रेट चल रहा है जी इधर। फार्मिंग शुरू है जी, कट्टा फार्मिंग, ठीक है। ये माशाल्लाह आप देख सकते हैं, है ना कि मोन छोटे 85। अच्छा 85,000 जी, ठीक है। 85,000 ये डिमांड है जी। और अच्छा, एक लाट और नजर आई है, बड़ी लाट है, 2.25 मन, ठीक है। की पुठे ना मंगे बॉस, मेरी वीडियो बना दे। अच्छा यार, इसमें 2, 4, 6, 8, 10 है, कितने जानवर है? हाँ मैं फिलहाल अच्छा यार, क्या डिमांड लगाई है जी? ये मियाँ जी इतना 95,000। अच्छा 95,000। वजन कितना बता रहे हैं? 2 मन। वजन 90 किलो, 80 किलो, 85 किलो इतने रेंज है। अच्छा वजन बता रहे हैं, 8 कट्टे हैं जी, देख लें आप, शौक कर लें। और शौक कर ला, ये देखिए, आवाज दे रहा ये देखिए, ठीक है। शौक 2 करो। मन तकरीबन। 95,000 अच्छा फाइनल है 95। फाइनल 95। अच्छा जी, 90 के भी नहीं देंगे? 90 के भी नहीं होंगे नहीं फाइनल? 90 के नहीं होंगे। फाइनल 95 मूल्य 15 भी है। अच्छा ये देखिए आप, 2 मन वजन में, ठीक है। ये चीजें मिल रही है जी नंबर अपना 0302 45 27 128। अच्छा जी, ये नाम? 0340 54 27 604। अच्छा जी, इंटरेस्ट भाई रब्ता कर सकते हैं, 95,000 से फाइनल है। अच्छा यार, एक लाट और नजर आई है, ये देखिए जी, बहुत बड़ी लाट है, बहुत सा। अच्छा यार, 1.25 मन, 1.5 मन, ठीक है। 50,000 से कम नहीं मिलेंगे जी, ये रेट चल रहा है इधर। और मार्केट जो है बहुत तेज हो रही है, कस्टमर बहुत ज्यादा आ गया, ये सारा कस्टमर है जी, ठीक है। ये कस्टमर नजर आ रहा है आपको, सारा कट्टा फार्मिंग में, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, ये देखिए, ठीक है। और फार्मिंग तेज हो गई, ये कस्टमर लग रहे हैं, ये कस्टमर, ठीक है। 50,000 से फाइनल है जी। और